Yeah, it's that Zach Super no, she my flow. Yeah, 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 yeah. It's that Zach. नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आकाश और आप देख रहे हैं टेक्निकल राम जी। और दोस्तों स्वागत है आपको मेरे चैनल पे। और दोस्तों इस एपिसोड में मैं आपको बात करने वाला हूँ Realme में जो दोस्तों न्यू अपडेट आ चुका है। और ये अपडेट में जो दोस्तों मैं 100% गारंटी के साथ बोल सकता हूँ कि ये अपडेट में कुछ फिक्स हो चाहना, लेकिन एक चीज़ तो 100% फिक्स है और वो है दोस्तों, मैं आगे बताऊँगा क्या है। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देर के वीडियो को शुरू करते हैं। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। टेक्निकल राम जी को सब्सक्राइब करें और इस घंटे को दबाएं हमारे लेटेस्ट टेक्निकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो दोस्तों वैसे तो थंबनेल देख के आप लोग समझ ही होंगे, तो इसलिए छुपाने का कोई फ़ायदा है नहीं। हाँ दोस्तों, इस वीडियो में जो है पबजी का जो इन गेम साउंड है ना, बिना कोई ईयरफोन लगाए सही में फिक्स कर दिया गया है। पिछला बार तो मुझे एक गेम खेल के लगा था भाई फिक्स हो गया, इसलिए मैंने गेम रिकॉर्डिंग नहीं बनाया। लेकिन मैं जब खेला ना, अरीना खेला, उसके बाद मिरामर खेला, नया वीडियो मेरा न्यू चैनल पे आया, मैं देख अब मैंने दे दिया है डिस्क्रिप्शन में लिंक, वहाँ जाके आप देख सकते हैं। तो भाई मैं सच बोल रहा हूँ, इस बार फिक्स हो गया है इन गेम साउंड, और वो भी सही आ रहा है। लाइक उतना तो नहीं बोलूँगा भाई, बहुत ज़्यादा वाला लाउड आ रहा है, ठीक है। मतलब पिछला बार जो आवाज़ एकदम गायब हो जाता था ना, एकदम हल्का हल्का आता था, वैसा नहीं, इस बार आवाज़ अच्छा आ रहा है भाई। मतलब कि आप खेल सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, बात भी कर सकते हैं और खेल भी सकते हैं। ये चीज़ मुझे अच्छा लगा कि चलो भाई, क्योंकि बहुत ऐसे बंदे जो लॉकडाउन में, मानता हूँ यार ईयरफोन टूट गया, ख़राब हो गया तो कैसे लें, और बिना ईयरफोन का तो खेलने का किसी का आदत भी नहीं होगा, तो समझ रहे हो ना कितना उन लोगों को प्रॉब्लम होगा। इसीलिए जो दोस्तों मैं बता रहा हूँ 100% कन्फर्म है कि इस बार जो वॉइस है, यानी कि जो म्यूज़िक है, गेम के अंदर का जो साउंड है, वो बिल्कुल फिक्स कर दिया गया है, एकदम अच्छा हो गया है। तो आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाइए, ठीक है। और ये अपडेट में और भी एक चीज़ नया है जिसका नाम है डॉग वॉल्ट, जो वीडियो में मैं दिखाना भूल गया हूँ, लेकिन भी स्क्रीनशॉट में शेयर कर दे रहा हूँ। तो इसमें क्या है ना कि आपका जो भी मतलब आपका जैसे कि आधार कार्ड या आधार कार्ड से सिमिलर जो भी होते हैं ना, पैन कार्ड और जो भी डॉक्यूमेंट्स, जो नेशनल डॉक्यूमेंट्स होते हैं, वो सबको आप उसमें रख सकते हैं। वो भी बिल्कुल सेफ है, ये Realme बोलता है। अब भाई आपका मन है, आप रखिए या मत रखिए, मैं इसमें कोई भी सजेशन नहीं दूंगा, ठीक है। वो आपके ऊपर रहेगा पूरा तरह से। आप भरोसा करते हैं Realme पे तो रखिए, अगर नहीं करते तो फिर मत रखिए। इसमें मैं बिल्कुल भी नहीं बोलना चाहूँगा कुछ भी, या फिर अपना ओपिनियन नहीं दूंगा, वरना भाई कुछ और भी बात हो सकता है। तो चलिए, अभी यहाँ देख सकते हैं लिखा हुआ है फिनिशिंग सिस्टम अपडेट, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सिस्टम भी मतलब अब अपडेट हो चुका है, फ़ोन भी रिस्टार्ट हो चुका है। फालतू का जो बीच में टाइम जाता है वो मैं आपको नहीं दिखाया, क्योंकि बेकार में आपका टाइम वेस्ट होगा। अभी चलिए चलते हैं जल्दी से और आपको वर्जन चेक करा देते हैं। पहले तो मेरा C.04 था, लेकिन अभी C.05 हो गया, तो ठीक है। यहाँ पर आप ध्यान से देख लीजिए, अपडेट से पहले मैंने दिखाया था कि C.04 था और अभी C.05 है। और मैं बोल रहा हूँ इस वीडियो का 480p में देखिए, क्योंकि आपको पता है ना 480p में ज़्यादा नेट जाता नहीं है और दिखता भी क्लियर है। तो इसीलिए बस मैं आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, वरना कि आपका जो मन है उसमें आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अपडेट तो हो ही चुका है, और बस यही एक फीचर था जो मैं बताया। और जो मतलब कोई भी सरकारी डॉक्यूमेंट आप अपना आराम से, लाइक नेशनल गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट, आराम से इसमें रख सकते हैं, अगर आपको ये डॉग वॉल्ट सेफ लगता है तो फिर इस वीडियो में मैंने कवर करना भूल गया था, बट मैं आपको जो बता रहा हूँ ना वो 100% सही है, ठीक है। आप स्क्रीनशॉट भी देख के समझ सकते हैं मैंने आपको क्या बोला। तो जो भी अपडेट से इस बार सही में Realme ने अच्छा काम किया है। और दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, और चैनल पर पहली बार आए ना तो जी हाँ सब्सक्राइब करिएगा, यहाँ बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, थोड़ा हेल्प हो जाए, और कोई बात नहीं है। तो दोस्तों मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू एंड बाय बाय, टेक केयर एंड लव यू ऑल।